नमस्कार, मैं गौरव जैन आपके अपने यूट्यूब चैनल अनिकांत कोचिंग क्लासेस में आप सभी का स्वागत करता हूं। आज हम एक नए वीडियो के साथ उपस्थित हैं और आज हम एक नए टॉपिक को डिस्कस करने जा रहे हैं। आज हम रेलवे ग्रुप डी की जो परीक्षा 12 अगस्त को होने की संभावना है, ये न्यूज़पेपर की कटिंग है जो कि मैं आपको दिखा रहा हूँ। जी हाँ दोस्तों, रेलवे ग्रुप डी की परीक्षा 12 अगस्त 2018 को होने की संभावना है। इसमें कुल 100 प्रश्न पूछे जाएंगे। अंकगणित रीजनिंग से 35 प्रश्न, सामान्य ज्ञान से 20 प्रश्न, करंट अफेयर से 5 प्रश्न तथा सामान्य ज्ञान से 40 प्रश्न पूछे जाएंगे। इस बार परीक्षा ऑनलाइन ली जाएगी। इसके लिए 60 मिनट का समय दिया गया है। नकारात्मक अंक का प्रावधान है। प्रत्येक गलत प्रश्न के 0.33 अंक काट लिए जाएंगे। अधिक जानकारी के लिए साइट पर लॉगिन करें। हाथी सहायक लोको पायलट की परीक्षा जुलाई के अंतिम सप्ताह से प्रारंभ होने की संभावना है। प्रथम चरण में कुल 75 प्रश्न पूछे जाएंगे। सभी प्रश्न वस्तुनिष्ठ एवं प्रत्येक प्रश्न के लिए 4 विकल्प दिए जाएंगे। अंकगणित एवं रीजनिंग से 30 प्रश्न पूछे जाएंगे। सामान्य विज्ञान से 25 प्रश्न पूछे जाएंगे। करंट अफेयर से 3 से 5 प्रश्न पूछे जाने की संभावना है। शेष प्रश्न सामान्य ज्ञान से पूछे जाएंगे। इस परीक्षा में उत्तीर्ण छात्र ही मुख्य परीक्षा में शामिल होंगे। तो ये था आज की हमारी वीडियो। उम्मीद है पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक और शेयर करें। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कर लें जिससे आपको नए वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। थैंक यू।